Assalamualaikum everyone, welcome back to the another videos. So I hope that you should be more enjoying in this video. So आज हम लेके आने वाले एक बहुत ही खूबसूरत इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए. सो कहीं जाइए मत. अगर आप चैनल पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब मत भूलना. तो बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुँचते रहें. तो चले चलते हैं स्क्रीन पे मिलते हैं अक्सर वीडियो के साथ. तो काइंडली जुड़े रहना, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें. भाई पानी बहुत स्लो आ रहे हैं. ब्लड प्रेशर का मसला है. ब्लड प्रेशर कैसे निकलेंगे? बहुत स्लो आ रहे हैं. ब्लड प्रेशर का मसला है. ब्लड प्रेशर कैसे निकलेंगे?
तो गाइस आज के लिए इतनी काफ़ी, मिलते हैं इंशाल्लाह आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपनी दुआ में याद रखना।